वेलकम बैक दोस्तों। आज मैं आपको खांसी के बारे में बताऊंगा कि कैसी भी खांसी आपको आ रही हो इस तरह की किसी भी तरह की खांसी हो वो कैसे ठीक हो। किसी भी तरह की खांसी हो, चाहे बलगमी हो, चाहे सूखी खांसी हो, चाहे खांसते खांसते आप परेशान हो गए हो, कफ निकलता हो, और कैसी भी खांसी हो, आज उसकी खांसी को बिल्कुल ठीक करने का मैं आज आपको एक घरेलू नुस्खा बताऊंगा। बिल्कुल एक छोटी छोटी एक गोली खा लो बना करके घर पे ही, और बस 2-4 दिन खा लो उन्हें, बिल्कुल ठीक हो जाओगे। दोस्तों, मेरे वीडियो आप बहुत अच्छे से प्यार दे रहे हैं, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, और मैं आपको धन्यवाद कहना चाहता हूं। आपका वेलकम है मेरे चैनल पर, मेरा चैनल घरेलू इलाज। दोस्तों, आप जो हैं 20 ग्राम पिसा हुआ गुड़ ले लें। 20 ग्राम पिसा हुआ गुड़, उसमें 1 चम्मच पिसी हल्दी डाल लें। 1 चम्मच पिसी हुई हल्दी, उनके जो है बारीक बारीक उन्हें एक जगह मिला करके खूब मिक्स करके छोटी छोटी गोली बना लें। जब गोली बन जाए छोटी छोटी, 1-1 ग्राम 2-2 ग्राम की बना लें। 2 ग्राम की गोली तैयार कर लें। 1 गोली सुबह को ताज़े पानी से और 1 गोली शाम को ताज़े पानी से खा लो, सुबह शाम ताज़े पानी से, बिल्कुल ठीक हो जाओगे। दोस्तों, फिर समझ लो 20 ग्राम गुड़ पिसा हुआ ले लो, पिसा हुआ 20 ग्राम गुड़, उसमें जो है आप आधा चम्मच हल्दी पाउडर मिला लो। उनकी जो है उसे एक जगह मिक्स कर लो। मिक्स करने के बाद उसमें छोटी छोटी आप गोली बना लो 2-2 ग्राम की। जब ये गोली बन के तैयार हो जा तो उन्हें जो है दोस्तों 1 गोली सुबह को, 1 गोली शाम को ताज़े पानी से। अगर जो मेरी वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, और मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, और दोस्तों इस वीडियो से फ़ायदा उठाएं। देखते रहिए मेरा चैनल घरेलू इलाज जावेद के नाम से। शुक्रिया दोस्तों।